क्लिक करिए सब्सक्राइब बटन को ताकि आप कभी न मिस करें कोई इंटरेस्टिंग रेसिपी। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम आपको बताएंगे कि हमारे किचन में ही सर्दी का किस तरीके से इलाज होता है। आपने पुराने ज़माने में देखा होगा कि लोग वो दादी माँ लोग कहती थी कि इलायची और तुलसी की पत्ती अदरक सब डाल के काढ़ा बनाते थे। इसी तरीके से हम आपको बताते हैं, पर ये होना चाहिए कि सही तरीके से काढ़ा कैसे बनता है, ये हम आपको बताते हैं। काढ़ा तो सभी लोग बनाते हैं, पर इसको बनाया कैसे जाता है ये आप ध्यान से देखिए। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ी तुलसी की पत्ती, थोड़ी अदरक, थोड़ी दालचीनी, 6-7 लौंग, 8-10 काली मिर्च, 2 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची और थोड़ा सा गुड़। गुड़ की जगह आप चाहें तो शहद भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको अब हम मिक्सी के जार में डालते हैं एक एक करके। छोटी काली मिर्च, गुड़ को अभी नहीं डालेंगे, इसमें हम थोड़ा सा आधा ग्लास पानी डालकर इसको ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। ये जो हमने सब पीसा था इसको एक पैन में डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे, लगभग आधा गिलास। गैस ऑन करेंगे। ये 1 गिलास पानी में हमने सब कुछ इसको पीसा था। अब ये बिल्कुल आधा हो जाएगा तब इसको हम छानेंगे इसमें गुड़ डाल के। देखिए फ्रेंड्स, अब ये लगभग आधा हो रहा है। अब हम इसमें गुड़ मिलाएंगे। ये जो हमने गुड़ लिया था वो इस तरीके से मिला देंगे। इसको आधा मिनट ऐसे चलाएंगे ताकि गुड़ बिल्कुल मिक्स हो जाए इसमें। ये देखिए, इसमें गुड़ लगभग सब चीज़ मिक्स हो गई है। अब इसको गैस बंद करेंगे, बर्तन में इस तरीके से छान लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये काढ़ा बना हुआ है। इसको हम इसमें पलटते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये काढ़ा हमारा तैयार है। ये बिल्कुल घर आयुर्वेदिक इलाज है। इसको आप घर पर बनाइए। इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं 10-15 दिन के लिए। ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रख लीजिए और आप थोड़ा थोड़ा करके दिन में 2-3 बार पीजिए। सारा कोल्ड आपका बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा इससे। इसको 2 चम्मच चाय बनाने से पहले डालिए पानी के साथ और फिर चाय बनाइए इसकी। बहुत फ़ायदा करेगी ये। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए।